हेलो दोस्तों, कैसे हो? और ठीक ठाक। तो आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल दरोगा मानिला में। तो ब्लॉग की शुरुआत हो रही है स्विट्जरलैंड से। हाँ जी दोस्तों, आपने सही सुना, स्विट्जरलैंड से। पहाड़ों का स्विट्जरलैंड यानी कि मानिला किसी स्विट्जरलैंड से कम नहीं है। आजकल जहाँ महानगरों में, शहरों में गर्मी काफ़ी मात्रा में हो रही है। कल हमारे एक मित्र थे कि बता रहे थे कि दिल्ली में जो टेम्परेचर था 45 डिग्री सेल्सियस था, तो वही मानिला का जो अभी तापमान है, अभी दिन के लगभग 11 बज रहे हैं और 15 और 12 के बीच में टेम्परेचर है। तो आप लगा सकते हैं। और एक खासियत, बांस के पेड़ ऊपर और बांस के पेड़ के नीचे छाया में और ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है, तो उसका आनंद ले रहे। तो हुआ ना ये स्विट्ज़रलैंड से भी स्विट्ज़रलैंड के बराबर। तो दिखाते हैं आपको यहाँ से पहाड़, एक बार यहाँ से नज़ारा आज के मौसम का। तो दोस्तों आप देख सकते हो हल्के से बादल लगे हुए हैं, लेकिन कोई खासी चहल पहल मानिला में आज की दिख नहीं रही है। जैसे गर्मियों का सीज़न चला है, लेकिन उस हिसाब से है नहीं। और ये अपने महेंद्र भाई, हाय फाई। तो महेंद्र भाई कैसे हो? बढ़िया दादा, बढ़िया। आप बताइए, क्या कहोगे आज के मौसम के बारे में? मौसम बहुत ही बढ़िया। और क्या, जहाँ शहरों में 45 डिग्री सेल्सियस गर्मी पड़े, तो हमारे मानिला का मौसम देखिए। तो और मानिला की खासियत है, अगर 2-4 छिटला पड़ जाए तो उसको मजी मौसम जो है चेंज है जा। तो दगड़ियों आज बादल आ रही, बिही पोरूला जो है कई जगह पहाड़ों में जो है बारिश वगैरह है, तो वो ठंड और बढ़ गई। तो हमारे पहाड़ में यह खासियत है कि अगर जो ला तुम आड़ चाहे पहाड़, तो बनियान जरूर लिया। कहीं ला अगर छिटमिट पड़े तो ठंड बढ़ सको। क्यों महेंद्र दा? जो श्याम घुगत्याल, उदय सिंह घुगत्याल के नाम से इनका एक फेसबुक पेज है और आज बहुत फेमस हो रखे। इनने लगभग 7 साल पुरानी एक वीडियो अपलोड कर रखी है और वो वीडियो बहुत ही यूनिक है। जहाँ हमारे पहाड़ों में जैसे पहले से होता था कि बारातों में डांस वगैरह करते थे और जो फटाका फोड़ती, तो फटाका सीधा जो है शूज जल जाता। तो इन गाँव में एक बरात थी, तो बराती में जो है डांस करनी, तो कुछ लौंड या सहनी उपद्रव टाइपक, तो उन्होंने क्या कहा कि शू में आग घाल दी। जैसे फटाका जो रॉकेट हो सीधा खुटल मारो और रॉकेट सीधा घास शू पर नहा जा। वो तो भला हुआ थी क्या कनी बिरादरी टूटना नौबत आ गई थी और वो तो भला जा चला बिया छी उन्हें शू जलो तो वो तो दिक्कत नहीं है। अगर को बाखा हो खन तो बिरादरी टूट गई थी है। क्यों श्याम भाई? हाँ, तो श्याम भाई कहे अगर को और शूहन तो बिरादरी टूट गई थी। वो तो जहाँ ब्याह छी उन्हें शू छी। तो अगर तुमको वीडियो देखनी तो फेसबुक में उदय घुगत्याल सर्च किया में तुमको वीडियो देखने मिल जाए। और डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे। ये तो नहीं डालू यार। तो नीरू भाई से संपर्क करें गाड़ी के लिए। कोई पहाड़ आना चाहता है तो हमारे पास कई गाड़ियाँ हैं यहाँ पर, आर्टिका, इको और वैगनार, स्विफ्ट। तो दोस्तों अभी मिलाते हैं, हमारे सब्सक्राइबर आए हैं हमसे मिलने के लिए, तो आप लोगों से उनसे मुलाकात कराते हैं। तो आप लोग ब्लॉग में बने रहना। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ लोग आए हैं और ये हमारे सब्सक्राइबर हैं। तो कदबार से तुम? जोगड़ा से मतलब दिल्ली रहते हो से? अच्छा, जहाँ कब? अच्छा, तो भल मानियम छो जहाँ पर? हाँ, कदू साल बाद हमसे मानिला मंदिर। अच्छा, बहुत साल में तुमको बहुत अंतर मिल होने ले। अच्छा, चलो बढ़िया है, बढ़िया है। हाँ, दिल्ली फोन बहुत गर्म हो रहा भी। हमें दगड़ी फोन आ रही कि 45 डिग्री सेल्सियस भी तापमान छी। हाँ, मतलब मजबूरी ला था फिर। हाँ हाँ हाँ, बस हाँ। तो अब यह रामलीला देख बजे हम मानिल में रामलीला था। हाँ, आजकल तालीम चल रहा है। हाँ हाँ, इंटर कॉलेज मूड में राम। हाँ हाँ हाँ, अब यार साल नहीं आई है पर अगले साल आई। हाँ हाँ, हर साल। हाँ, अगले साल हलवल माता बुला हला जरूर। बिल्कुल बिल्कुल। रामला देखूंगा, माता दर्शन करूंगा। हाँ, तो ये खा रहे हैं छोले। तो भल लागे में छोल, भल लागे में छोल। बहुत बढ़िया लगी। अच्छा यार, छोल दिल्ली में मिलनी।
यार रात बना रहा घरा कऊछा गाय छा और लाशड़ा में लूण पीस रहा फिर बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि जैसे हम तुमने कहीं देने झोई भात कहीं झोई भात कैसा कहीं हाँ झोई भात वगैरह खानू अच्छा झोई भात गोतू डब्बू को ये बनाते रहो हाँ हाँ इतना अच्छा हमारे यहाँ नहीं गए हैं अच्छा माता का बुलावा होगा माता का बुलावा है इसलिए हम यहाँ आए माता की शक्ति है ये तो कई सालों में आ रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों समय हो चुका है लगभग 2 बज चुके हैं और यहाँ पर शामदा ने अपने दिशान बिछा दिया है तमतम हण के लिए क्या कहनी तम क्या कहनी अरे क्यों तमतम हण लीजिए अरे इधर क्यों और आला हमारे सब्सक्राइबर आरसी जैसे तुम लोग देखो मिलोहन और अब फिर से सुनसानी है कि थोड़ा बहुत चहल पहल हरसी हाँ ये आनंद ही आनंदमय है बाँस के पेड़ है ऊपर ये और यह है संजय लाला का डंपा। तो दोस्तों एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है और हम पहुंच चुके हैं रामलीला रंगमंच में। जैसा आप सभी को पता ही है कि रामलीला होने जा रही है और जैसे हम रामलीला रंगमंच में पहुंचे तो आज मौसम ने भी अपना करवट बदल दिया है। आधी तूफान के साथ बूंदाबांदी शुरू हो चुकी है। एक नज़र आपको भी दिखाते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो झमाझम बारिश आधी तूफान के साथ ये झमाझम बारिश है रे हो दिया हुआ मर्च लागुआ जनुल जनुल मर्च रौब ला रहा है रौब लगा रहा उनको फैद मिलल और मनु पुत्रा जनुल मनु ला जल्दी कदिन किसी की सोमनाथ कौती खुंड जो है जो हने रहो अब मनु लागने रहे अरे भाई हम उधर हर नहीं हमें क्यों छोड़ दा कदिन नहीं किसी सोमनाथ है मनु लागू को मैं और ये अपने बारिश तो लेट हो रही है ये और यहाँ पर रिहर्सल करती है बारिश के बीच। और दोस्तों ये देखिए झमाझम बारिश ये दोस्तों ये देख सकते हो यहाँ पर झमाझम बारिश हो चुकी है और अभी हमारे लिए कोरला साइड हमारे सदरा साइड से फ़ोन आया था और वहाँ बारिश नहीं हो रही है। देख सकते हो खंड वृक्ष जिसे कहते हैं इसी को खंड वृक्ष कहते हैं। खंड वृक्ष वर्षा इसी को कहते हैं। क्यों जैसा अभी वहाँ बारिश नहीं हो रही है वहाँ खाली बूंदाबांदी और यहाँ देखिए झमाझम ये बटियो चल रही देख सकते हैं और लंटरा प्लांट तरतराट देखना ये और तक ऐसा लग रहा है जैसे बादल बढ़ गया होगा जैसे लग रहा है क्योंकि वहाँ का नीचे बिल्कुल बारिश नहीं हो रही है तो इससे अंदाजा आप लगा सकते हो कि हम बादल फटा है। ये देखिए दोस्तों ये नाला बहुत तेज आ चुका है। देखिए ये वाला नाला भी आ रहा है और देखिए पानी का स्तर बढ़ रहा है बहुत तेज और बिजली दमदमाट दमदमाट और अब हमें लगता है कि मैंगो में एक हफ्ते तक लाइट का गोल हो जाएगी। अब ये है तो दोस्तों ठंडे को मद्देनजर रखते हुए यहाँ पर हमारे अशोक भाई ने गर्मा गर्म चाय वो भी अदरक काली मिर्च लौंग जितने भी चाय में पड़ते हैं मसाले सब लाल पानी क्योंकि ये काम है नया नहीं था जो लीजिए लाल पानी व्यवस्था था ये तो अब ठंड को दूर करने के लिए यहाँ पर चाय की चुस्की हम भी लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो कितना भयंकर बटुआ चल चुके हैं। हम लोग ऊपर से छाता ले रखा है छाते के नीचे जो हम वीडियो बना रहे हैं बहुत ही भयंकर वाला बटुआ देख सकते हो। इतना तेज बारिश यहाँ पर हो रही है पहाड़ों में। ये देखिए दोस्तों ये तो इतनी भयंकर बटुआ आप देख सकते हो। ये
तो दोस्तों रामलीला ग्राउंड से घर की ओर जा रहे थे, सदरा से पैदल जा रहे थे और आप देख सकते हो ये बागन और गधेर है और कितना जो है गधेरा आ चुका है। तो देख सकते हो, अंदाज़ा आप लगा सकते हो कि कितनी तेज़ बारिश हुई थी मालना साइड में। ये बागन वाला गधेरा है। ये अभी जो है जितने पानी तो काफ़ी गंदा आ रहा है, क्योंकि ये आप जो सफ़ेद सफ़ेद देख रहे होंगे ये काफ़ी गंदा पानी है। तो ज़बरदस्त गधेरा।